एम बैक विद अनदर वीडियो। आज हम लोग खेलने जा रहे हैं गैंगस्टर और रन्स। और अभी अभी मेरे को ईमैन ने बोला है कि तुम कंस्ट्रक्शन साइट जाओ और वहाँ पे पहले तो फेल्फियन नाम का एक बंदा है, उसको ढूंढो और उससे कूद डालो। तो अभी चलते हैं अपन उसके पास, देखते हैं कहाँ पे बोल रहा है वो। यहाँ पे आना था अपन को, यहाँ पे आ गए अपन। ओके, सही है। अपन को इसको बचाना है और इन लोग को कूटना है जो इनके पास गन है। ओ, अभी मैं तुमको बताता हूँ फन क्या होता है, अभी रुक जाओ ना। और मैंने अपनी पिस्टल को अपडेट भी किया था एक बार, पार्ट्स मिले थे मेरे को उसके। पहले उसको कूट डालते हैं अपन। ले, और किसको मरना? छे, मारो मारो मारो, छे मारो मारो, छे मारो, छे। ले, टपक के अच्छा लगा। कूट डालूंगा मैं, आई वाज जस्ट जोकिंग। तो अभी हम आ गए हैं। अच्छा, अब हमको उनको कूटना है। चलो पहली बार बाइक चलाएंगे इस गेम की। अभी शूज में एंटर करना है अपन को। ओ, अभी चलते हैं एंटर। फॉलो द फ्यूमस प्रोडक्ट। चलो यहाँ पर चढ़े अभी। फॉलो द फ्यूम्स द प्रोडक्ट। अच्छा, अपन को इस साइड जाना है मतलब। इधर भी जा दिए वो बास। फॉलो द फ्यूम्स, डिस्ट्रॉय द प्रोडक्ट। ओके, हटो हटो हटो। कैसे? अच्छा, चलो बोट भी चलाएंगे आज तो। क्या हुआ? गुड वर्क मसल्स। ओके, मिशन कंप्लीटेड। एक्सी मिल गया। चलो पैसा दो ये। ठीक है। ओके गाइस, अभी अभी मेरे को फिर से ईमेन बोला है। ईमेन बोल रहा है कि अब वेमॉस गए, वेमॉस नाम करके एक रेस्टोरेंट, तुम वहाँ। अरे ये लोग आएंगे? मुझको लगा ये लोग खड़े हैं बस ऐसे ही मजाक कर बस। चल तुम भी टपको। तो अपन को अभी वेमॉस गैंग के वहाँ जाना है। रेस्टोरेंट है, हमको उसकी रूफ तो पहुंचना है। किधर से चला रहे हो गोली पागलो? अच्छा बंदा है, अपन तो बड़े अच्छे हैं, कहीं से भी चढ़ जाएंगे बिल्कुल इतने लंबे से। खड़ा है यहाँ पे? ऑफ कोर्स, खड़ा कैसे नहीं होंगे यहाँ पे लोग। उस साइड उस साइड। ले, चलो। अपन सीढ़ियों से चढ़ते हैं, क्योंकि सीढ़ियों से अगर वहां से करेंगे तो गोलियां खाएंगे अपन।
इसको भी उड़ा दिया और वो बचा भी। बेचारा उसको समझ में ही नहीं आ रहा कहाँ से मारे मेरे को, और फिर भी टपका दिया। और तुम क्या मजे करने आए हो क्या इधर? चलो अब निकालने का टाइम आया अपनी M41। चलो अपनी M41 आ गई। हाँ बताओ, बताओ सालो, तुम भी टपको। अबे पता नहीं चला तुम लोग को अभी तक कि तुम लोग के ऊपर अटैक हो चुका है, बेचारे मारे पड़े। नीचे कूद मारते अपन तो। ओ डैमेज लगा थोड़ा सा, थोड़ा सा हेल्थ किट मार लिया मैंने भी। चलो बैठते हैं जल्दी से आर्मर भी। हाय हे गजब। चलो आर्मर व्हीकल अभी हमने उठा लिया है। अब अपन को कहाँ निकलना है जी? यहाँ से निकलना है, सोड को पकड़ना है। और साउंड देख रहे हो गाइस, इसका चलाइए, बिल्कुल एक नंबर साउंड। अभी ये ट्रक को हमको वेयर हाउस के अंदर जाके स्टोर कर देना है। बाइक वाले हट जा। देखो बोला भी और हट भी गया, लोल। चलो पहुंचा दिया हमने ट्रक को वेयर हाउस के अंदर। ओके। ईमैन का मेरे को फिर से कॉल आया और वो बोल रहा है मेरे को कि एक जाके अपन को प्लेन को हाईजैक करना है, उसमें बहुत पैसा है, हमको वो पैसा हमको चाहिए। तो अभी जल्दी से हमको जाना है वो ईमैन एक एंटीना के पास जाना है, और वहाँ पे उसको एंटीना के पास जाके उसने जो बोला है वो हमको वो करना है। फिर हम लोग वहाँ जाके अपन उसको हैक कर सकते हैं। ले ले ले, तू भी खा। ये नहीं खाएगा अभी, ले अब खाएगा ना। तू भी खा, बहुत देर से गोलियां चला रहा है। तो यहाँ पे तो इनको लोग को निपटा दिया मैंने। अभी जस्ट जल्दी से चलते हैं और एंटीना के पास जाते हैं, और वहां जाके मस्त ईमैन को बताते हैं हाँ भाई पहुंच गए, कर वो हैक करो। गॉट द सिग्नल, सिट टाइट। उसको अभी यहाँ पे सिग्नल नहीं मिल पा रहा है, अपन को जल्दी से उसका टेक्स्ट आया अपन को। अभी अपन को यहाँ से कूद के जाना पड़ेगा उधर, और उसके पास एंटीना के पास वहाँ पे पावर ऑन करनी पड़ेगी अपन को। तो अपन यहाँ पे क्या अंदर से आ रहे हो, बाहर क्यों आ रहे हो? अंदर ही मर जाओ, जाओ। चलो चलो हो गया, ऑलमोस्ट डन। ईमान का मैसेज आया है, गॉट इट। अब ये झूठ बोल रहा है। चलो उसने भी झूठी कमांड डाल दी है। तो अपना ईमान गाड़ी लेके आ गया, एक नंबर बिल्कुल। गाड़ी लेके आया एक नंबर सी, बिल्कुल मजे में। ओके भाई, क्या सोलह गाड़ी लाया है, एक नंबर बिल्कुल। चलो अभी अपन ले भिड़, बहुत आ रही है ना अभी तो। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ, अभी क्या हुआ? तो गाइस ये मिशन भी कंप्लीट हो गया एक नंबर में। और गाइस हम लोग ने अभी हाईजैक कर लिया था, उसके बाद बढ़िया में हम लोग ने
चोरी भी कर ली, बहुत पैसा भी आ गया। चलो तो गाइज अभी अभी मेरे को ईमन का फिर से कॉल आया और ईमन फिर से मेरे को बोल रहा है कि यहाँ पे जाओ, इस जगह पे शिपरैक में जाओ, यहाँ पे बहुत सारे लोग अपन अभी यहाँ पे मतलब बहुत वो कर रहे होंगे, इनको जाके मारो, यहाँ पे अपन को बहुत पैसा कमाया जा सकता है यहाँ से, बहुत लोग खरीद रहे हैं इनका प्रोडक्ट। तो अभी हमको इस साइड जाना है इनके पास। जगह कहाँ से है इनको जाने की? वो अभी तो पहले स्मगलर्स को मारना पड़ेगा जितने भी हैं। ओके, कवर ले लिया जाए। भाई यहाँ पे कवर लेने का क्यों नहीं ऑप्शन आ रहा था? चलो कोई नहीं, छोड़ो, हम तो इसके लिए इतने ही काफी हैं। आओ आओ भाई आओ। इसको भी क्या पता है इसका पाला किससे पड़ा है। चलो उसको भी फोड़ दिया हमने। अब उनको ऐसे ही सारे फोड़ने पड़ेंगे तब अपन को प्रॉफिट होगा, ऐसा ईमेन बता रहा था। शायद अपन सही आया है, हाँ सही आए हैं। ले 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 ले। कवर में बैठा है, लग ही नहीं रही है उसको गोलियां। अब तो लग रही है ना गोलियां। अबे वो बंदे इतने फट्टू है ना, उन लोग को मेरे सामने आके गोली चलाने से पहले वो लोग वहीं से डर जा रहे हैं। पॉट से फोड़ दिया हमने वाला भी। न्यू ओल्डन नेक्स्ट इज द रिजर्व ऑफ नॉर्थ, वॉच आउट दो दे माइट बी एटिक। ओके, अच्छा अब उनको अब इधर फोड़नी है आके। ये रिलोड कर लो, उसको भी रिलोड कर लेते हैं अपन। यहीं से आधा खत्म कर दिया बेचारे को। एक सेकंड एक सेकंड, कहाँ से बेटा? मैं तो सामने आओ। चलो कहाँ पे हो तुम लोग? हाँ तुम इधर हो। चलो हमको भी दिख रहा है। ले अब निपट गया ना। पहले यहाँ का बैरल फोड़ देते अपन। अब अपन को इसको फोड़ना है। फट जाओ ए। फट गया जी, ये तो फट गया। अपन यहीं से उसकी बैरल फोड़ देते हैं। रुक जाओ रुक जाओ। अरे ये तो छत में गया, कोई मतलब ही नहीं हुआ, बेचारा ग्रेनेड भी वेस्ट हो गया। अबे तू मरा क्यों नहीं? तो मरने नहीं सिखाया क्या? मर के देखो, मरने में मजा आता है। चलो ये भी फॉट फॉट हो गया, फॉट। ये भी फाड़ दे। अबे क्या कर रहा है, क्या बोल रहा है, पागल है क्या? अभी अपन इसमें बैठते हैं। बस यहीं से आधा हल्का कर दिया है। यहीं फोड़ ही दूंगा यार मैं तो। ओके, आज के लिए बस इतना ही गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर से लाइक कर देना, चैनल पर नया तो जरूर से सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी दबा देना जिससे आपको मेरी
वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय।